नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करती हूँ कि अच्छे होंगे आप सब। आज हम आपको खांसी जुकाम से संबंधित सभी महत्वपूर्ण सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अब आपका प्रश्न एक है, खांसी जुकाम होने पर धूम्रपान करने से क्या होता है। आपका उत्तर है, धूम्रपान करने वाले को अपेक्षाकृत सर्दी जुकाम जल्दी प्रभावित करता है। खासकर सिगरेट पीने से फेफड़ों की कोशिकाएं क्षतिग्रस्त होती हैं, जो स्थिति को अधिक गंभीर बना देती हैं। इसलिए सर्दी जुकाम के दौरान सिगरेट न पिएं। आपका प्रश्न 2 है, खांसी जुकाम होने पर शहद खाने से फायदा क्या है। आपका उत्तर है, सर्दी खांसी की समस्या को दूर करने के लिए आप शहद का सेवन कर सकते हैं। चाय या गर्म नींबू पानी में शहद मिलाकर पीने से खांसी में काफ़ी हद तक आराम मिल सकता है। शहद गले में खराश को शांत करने के लिए अच्छा माना जाता है। शहद में रोगाणु रोधी गुण होते हैं, जो गले में जलन और सूजन से छुटकारा दिला सकते हैं। आपका प्रश्न 3 है, क्या खांसी जुकाम होने पर चावल खा सकते हैं। आपका उत्तर है, डॉक्टर्स कहते हैं कि चावल की तासीर ठंडी होती है और इसमें बलगम बनाने वाले गुण मौजूद होते हैं। ऐसे में यह सर्दी खांसी की समस्या को बढ़ा सकता है। यही कारण है कि सर्दी खांसी या गले का इन्फेक्शन होने पर डॉक्टर्स चावल, दही, मसालेदार भोजन, केला आदि से बचने की सलाह देते हैं। आपका प्रश्न 4 है, जुकाम होने पर कौन सी सब्जी खानी चाहिए। आपका उत्तर है, खांसी जुकाम होने पर हरी सब्जियों का अधिक से अधिक सेवन करना चाहिए। पालक, पत्ता गोभी आदि सब्जियों में पर्याप्त मात्रा में विटामिन और मिनरल्स होते हैं। इसके अलावा हरी पत्तेदार सब्जियों में विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन के होता है। साथ ही हरी सब्जियों में एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं, जो आपकी मांसपेशियों को क्षतिग्रस्त होने से बचाते हैं और सूजन को कम करते हैं। लहसुन में जीवाणु रोधी, एंटीफंगल और एंटीवायरल गुण होते हैं और इन्हीं गुणों की वजह से सदियों से इसका इस्तेमाल जड़ी बूटियों के रूप में किया जा रहा है, जो सर्दी जुकाम के लक्षणों को कम करता है। आपका प्रश्न 5 है, खांसी जुकाम होने पर चाय पीने से क्या होता है। आपका उत्तर है, अदरक की चाय पीने में काफ़ी स्वादिष्ट तो लगती ही है। इसके साथ ही यह आम सर्दी और खांसी के इलाज में भी मदद करती है। यह चाय बहती हुई नाक को सुखाने में मदद करती है और इस प्रकार श्वसन पथ से कफ को बाहर निकालती है। अदरक में यूँ तो कई औषधीय गुण मौजूद है, लेकिन सर्दी जुकाम की समस्या में यह बहुत असरदार है। चाय बनाते समय इसमें तुलसी, अदरक, काली मिर्च और मिला लें। यह मसाला चाय स्वास्थ्य के लिहाज से काफ़ी अच्छी होती है। ये 3 इंग्रेडिएंट आम सर्दी और खांसी से लड़ने में काफ़ी महत्वपूर्ण रोल निभाते हैं। आपका प्रश्न 6 है, खांसी जुकाम होने पर कॉफ़ी पीने से क्या नुकसान है। आपका उत्तर है, दरअसल कॉफ़ी में मौजूद कैफीन हमारी बॉडी को डिहाइड्रेट करता है। वो इसलिए क्योंकि कैफीन के शरीर में जाते ही हमें बार बार पेशाब आने लगता है और शरीर में पानी की कमी से बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है। इससे मांसपेशियों में दर्द बढ़ेगा और उल्टी दस्त की समस्या भी हो सकती है। आपका प्रश्न 7 है, खांसी जुकाम होने पर गर्म पानी पीने से क्या होता है। आपका उत्तर है, गर्म पानी पीने से खांसी और जुकाम के मरीजों को थोड़ी राहत मिल सकती है। अगर गले में सर्दी, जुकाम, खराश या किसी भी अन्य कारण से दर्द हो रहा हो तो नमक और पानी से गरारे करने पर
गले के दर्द में राहत मिलती है। इससे गले के अंदर सूजे हुए टिश्यूज की सिकाई हो जाती है और बैक्टीरिया भी नष्ट हो जाते हैं। आपका प्रश्न 8 है, खांसी जुकाम होने पर नींबू पानी क्यों पीना चाहिए? आपका उत्तर है, अगर आप भी सर्दी जुकाम से परेशान हैं तो आपको उबले पानी में नींबू मिलाकर पीने से आराम मिलेगा। इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो सर्दी को पल भर में दूर कर देते हैं, साथ ही शरीर को इन्फेक्शन से भी बचाने में मदद करते हैं। इतना ही नहीं, गर्म नींबू पानी पीने से गले में होने वाली खराश भी दूर हो जाती है। कफ से छुटकारा पाने के लिए नींबू के रस और शहद मिलाकर सेवन करने से छाती और गले में जमे कफ से छुटकारा मिलता है, क्योंकि नींबू में सिट्रिक अम्ल होता है जो कफ को नष्ट करने में उपयोगी होता है। आपका प्रश्न 9 है, खांसी जुकाम होने पर कौन से फल खाने चाहिए? आपका उत्तर है, साइट्रिक एसिड वाले फल यानी खट्टे फल एसिड रिफ्लक्स का कारण बन सकते हैं, जो आपके गले में दिक्कत बढ़ा सकते हैं और खांसी को ट्रिगर कर सकते हैं। इससे गले में खराश, दर्द और खांसी और बढ़ सकती है। इनकी जगह आप अनानास, नाशपाती और तरबूज जैसी चीज़ें खाएं तो बेहतर होगा, जिनमें वाटर कंटेंट ज़्यादा होती है। पपीता हमारी सेहत के लिए बेहद फायदेमंद फल माना जाता है, लेकिन खांसी और जुकाम की दिक्कत होने पर इससे परहेज करना ही बेहतर है। आपका प्रश्न 10 है, खांसी जुकाम में क्या खाना जहर बन जाता है? आपका उत्तर है, डिब्बा बंद खाद्य पदार्थों में बहुत अधिक मात्रा में फ्रुक्टोज, कॉर्न सिरप, सोडियम जैसी चीज़ें मिली होती हैं जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक साबित हो सकती हैं। खांसी में चिप्स, फ्रेंच फ्राइज और जंक फूड से परहेज करें। खांसी जुकाम की समस्या होने पर दूध और दही जैसे डेयरी प्रोडक्ट का सेवन करने से भी बचना चाहिए। ये चीज़ें रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में बलगम और गले में जलन की समस्या को बढ़ाने का काम करेंगी। आपका प्रश्न 10 है, खांसी जुकाम में क्या खाना जहर बन जाता है? आपका उत्तर है, तले भुने खाद्य पदार्थों में बहुत अधिक वसा होता है जो सर्दी जुकाम को बढ़ा देता है। यह खाद्य पदार्थ सूजन को भी बढ़ाता है। इसके अलावा तले हुए खाद्य पदार्थ पाचन तंत्र को भी प्रभावित करते हैं। लिहाजा जुकाम खांसी में तला खाना जैसे फ्राइड पोटैटो, पकौड़े, रोल्स, पराठे अवॉइड करें। इसी के साथ मैदे से बनी चीज़ें, ब्रेड, पास्ता, मैगी, भटूरे, कुलचे, इन सब को भी जुकाम खांसी ठीक होने से पहले ना खाएं। यह आपकी समस्या को ट्रिगर कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, हमारी वीडियो आप लोगों को देखने के लिए। दोस्तों, यदि हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट जरूर करके जाएं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।